नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर सतीश शर्मा है। मैं एमडी पल्मोनरी मेडिसिन हूँ और अभी मैंने इसी महीने क्षेत्रपाल हॉस्पिटल में अपनी सेवाएं देना शुरू की है। हाँ, जिन लोगों में मतलब सीजनल एलर्जी की हिस्ट्री होती है, उन लोगों में तकलीफ बढ़ सकती है। अगर खांसी के साथ में आपको बलगम आता है, साथ में फीवर भी है और सांस लेने में तकलीफ हो रही है, तो हाँ, ऐसी खांसी को नॉर्मल नहीं समझना चाहिए और इसको मतलब सीरियस समझ के और तुरंत किसी भी चेस्ट फिजिशियन से अपनी जांच करवा के और उनकी सलाह लेनी चाहिए। विंटर में क्या होता है कि जो ठंडी हवा के कारण फेफड़ों में जो नलियां उनमें सूजन आ सकती है, इस वजह से मतलब ये एक अक्यूट कंडीशन हो सकती है। ऐसे में इससे बचाव के लिए हमें सुबह शाम मास्क लगा के ही बाहर निकलना चाहिए। इन सब चीज़ों में लंग्स के लिए जो सबसे ज़्यादा हानिकारक होता है वो स्मोकिंग और एनवायरमेंटल पोल्यूशन है। नहीं, ऐसी कंडीशन में बिल्कुल भी वेट करने की ज़रूरत नहीं है। अगर सीने में जकड़न है तो इसका मतलब आपको सीरियस फेफड़े में ऑब्स्ट्रक्शन की चांसेस हो सकते हैं। ऐसे में तुरंत आप चेस्ट फिजिशियन की सेवाएं लें। एग्जैक्टली अगर बार बार आपको लंग्स का इन्फेक्शन हो रहा है, इसका मतलब आपकी इम्यूनिटी भी कमज़ोर है और ऐसे में आपको अपने न्यूट्रिशन पे ध्यान देना चाहिए। और अगर आप में कोई भी हैबिट है जैसे स्मोकिंग या गुटखा तंबाकू की, उसको क्विट करने का सोचना चाहिए ताकि आप इम्यूनिटी बूस्ट हो सके। साथ में न्यूट्रिशन का भी ख्याल रखें और अपने लाइफस्टाइल में चेंजेस करें। अगर आपकी लाइफस्टाइल सीडेंटरी है तो आप एक्टिविटी बढ़ाएं। इस तरीके से आप अपने रिस्क को कम कर सकते हैं। बिल्कुल सेफ है। अगर आपको डॉक्टर ने सलाह दी है कि आपको नेबुलाइजेशन या फिर इनहेलर का यूज करना है तो आपको करना ही है। इसके बारे में कोई भी भ्रांति नहीं होनी चाहिए कि इसकी आदत लगती है, ये है वो है। ये जरूरत है, ये आदत नहीं है। जैसे कि हमें खाने की जरूरत होती है, उसी तरीके से इस कंडीशन में आपको इनहेलर की जरूरत होती है तो आपको लेना पड़ेगा। हम पल्मोनोलॉजी डिपार्टमेंट में न्यूमोनिया, सीओपीडी, अस्थमा, ट्यूबरक्लोसिस और चेस्ट से संबंधित सभी बीमारियों को हम देखते हैं और उनका उचित उपचार करते हैं। साथ में हमारे यहाँ ब्रोंकोस्कोपी की भी सुविधा है, जो कि एक दूरबीन से फेफड़े की जांच करना होता है, जिसमें कि कई तरीके की चीज़ों का हम बीमारियों का पता लगाते हैं और कई बार हम उसको मतलब थेरेपेटिक यूज भी लेते हैं। जैसे कोई फॉरेन बॉडी अगर लंग्स के किसी पार्ट में अटकी है तो उसको निकालने का काम, या फिर कोई लंग्स में कोई गांठ दिखती है तो उससे बायोप्सी लेके उसकी जांच करके उचित डायग्नोसिस हम कर पाते हैं, जिससे उसका आगे का इलाज संभव हो सके। क्षेत्रपाल हॉस्पिटल में हमारी ओपीडी 10 से 5 है और इसके अलावा भी अगर जरूरत होती है तो इमरजेंसी सेवाएं हमारी 24 आवर चालू रहती है।